फ्रेश कचौड़ियाँ। सब्जी देख लीजिए एक बार, बहुत ही गजब सब्जी। हाँ तोड़ के दो, बहुत ही बढ़िया तरीके से कचौड़ी तोड़ दी है भैया ने। एक बार सब्जी भी ला देना भैया। बहुत ही लाजवाब, शानदार बिल्कुल। इसके ऊपर वो आप हरी मिर्च वगैरह डालते हो? वो खत्म हो गया। अच्छा वो खत्म हो गई। कोई नहीं, बस हो बस भैया ये गजब से कचौड़ी बना दी है इन्होंने।